किसान सुबह खेत में बैठा था। तोता पेड़ पर बैठकर बोला, किसान भैया, आज काम क्यों नहीं कर रहे? किसान बोला, गर्मी बहुत है, थक गया हूँ। गाय पास आकर बोली, चलो मैं तुम्हें दूध देती हूँ। तोता छाया देता है और तुम आराम करो। तोता बोला, और फिर शाम को तीनों मिलकर काम करेंगे। सीख है, साथ मिलकर काम भी आसान होता है और मजा भी आता है।